ये जो गाड़ी है यामा फैसिनो स्कूटी है। तो स्कूटी का हाथ जो है हम लोग रियर व्हील, पीछे का जो व्हील है इसकी सर्विस करने वाले, इसकी मेंटेनेंस कैसे करना है आपको वही दिखाएंगे इस वीडियो में। पीछे का जो व्हील है इसे खोलने के लिए यहाँ पे इस नट को रिमूव करना पड़ेगा सबसे पहले। तो इस नट को रिमूव करते हैं और कैसे करना है वो भी आपको दिखाएंगे। उसके बाद करना क्या है, आपको गाड़ी का जो मेन स्टैंड से आपको उतार लेना है। ओके, जैसे मेन स्टैंड जो है मैंने ऊपर कर दिया और अभी जो है सिंगल स्टैंड पे है। उसके बाद क्या करेंगे, ब्रेक को पकड़ के रखेंगे इस तरह से और व्हील को खोलेंगे। तो मैंने वहाँ से ब्रेक को पकड़ के रखा और ये जो पाना ये 24 नंबर का है, ठीक है। तो इसे खोलते हैं, बहुत ज़्यादा टाइट है ये खुल गया। ओके, उसके बाद गाड़ी को डबल स्टैंड कर देते हैं। कुछ इस तरह से व्हील को घुमाएंगे तो ये नट जो है वो रिमूव हो जाएगा, है ना। तो ये नट रिमूव हो गया और इसके वॉशर। तो व्हील को बाहर निकालने से पहले यहाँ से एक नट है 14 नंबर के ब्रेक के, तो इसे थोड़ा सा लूज़ करेंगे तो व्हील जो है वो आसानी से बाहर निकल जाएगा, वरना ब्रेक से अटक जाएगा। ओके, तो इसे थोड़ा सा लूज़ कर लेते हैं हम। तो पूरा नहीं खोलना है, बस थोड़ा सा लूज़ करना है। ये हो गया। ओके, अब कुछ इस तरह से जो है व्हील को बाहर निकाल सकते हैं। ये आ गया बाहर। ओके, ये और ये इसके ब्रेक शू है। तो इसके अंदर बहुत सारा डस्ट है, आप देख सकते हो। ये देख रहे हो ना, ये इसकी अच्छी तरह से सफाई करते हैं। ये तो कपड़े से इसे अच्छी तरह से साफ कर देंगे। तो एक सैंड पेपर लेंगे, ओके, और इससे अच्छी तरह से जो है वो घिस देंगे ताकि यहाँ से जो जंग पकड़ रखा है ना ये ख़त्म हो जाएगा। ब्रेक जो है वो अच्छे लगेगा। और इस स्कूटी में ब्रेक की भी प्रॉब्लम है, ब्रेक सही से नहीं लग रही थी। ओके, तो ये देख सकते हो ये कंप्लीट हो गया इसका काम। ओके, तो ये जो है इसकी ब्रेक शू है। ओके, इसे निकाल लेते हैं सफाई करने के लिए। ये देख रहे हो ना, कुछ ऐसा है। और इसके जो स्प्रिंग है लगा हुआ, कैसे आप देख सकते हो, इसका जो मुंह है ना वो इधर है। तो जैसे आपने खोले थे जिस तरह से, उसी तरह से आपको लगाना है फिर से। ओके, तो इसे भी साफ़ कर लेते हैं अच्छी तरह से। सफाई जो है वो मेन होती है, सफाई बढ़िया से होना चाहिए एकदम। तो अच्छी तरह से इसे साफ़ कर लेते हैं। उसके बाद क्या करेंगे, ये जो सैंड पेपर है ना इसे थोड़ा सा रफ कर देंगे ताकि ब्रेक अच्छे से लगे, सही से लगे।
ये हो गया इस साइड, और दूसरे साइड से इसे भी रफ कर देते हैं थोड़ा सा सैंड पेपर की मदद से। ये भी हो गया, तो इसका काम भी कंप्लीट है। तो जहाँ पे यहाँ पे जो है ब्रेक शू लगा हुआ था, तो इसके अंदर कितना डस्ट आप देख सकते हो। ये देख रहे हो ना जी। इसे बढ़िया तरीके से क्लीन करते हैं। ओके, तो पूरा क्लीन कर लेते हैं अच्छे से। एक ब्रश है हमारे पास, टूथ ब्रश। तो अच्छी तरह से क्लीन कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो ये मैंने अच्छी तरह से क्लीन कर दिया। ओके, एकदम सफाई वगैरह पूरी कंप्लीट हो गई है अभी। अब सारे चीज़ को इंस्टॉल करने की बारी है, सेट करने की बारी है। तो इसे ब्रेक शू को जो है यहाँ पे इंस्टॉल करने से पहले थोड़ा सा ग्रीस जो है हम यहाँ पे लगाएंगे। ये हो गया, और यहाँ पे बस थोड़ा सा लगाना है आपको, ज़्यादा नहीं। हो गया। तो ये वाला जो पार्ट है ना, ये बाहर की तरफ रहेगा, स्प्रिंग ऐसे रहेगा। ओके, और ये वाला जो पोर्शन है वो यहाँ पे बैठेगा, यहाँ पे। ओके, और ये वाला जो है वो यहाँ पे। ये बैठ गया। आपको अच्छे से चेक कर लेना होगा कि बैठा है या नहीं। ओके, यहाँ पे देख सकते हो ये बैठ गया अच्छी तरह से, और यहाँ पे भी ये बैठ गया। ओके, तो ब्रेक शू को मैंने ऐसे पकड़ के लगाया था। तो लगाने के बाद थोड़ा सा सैंड पेपर से इसे रफ कर देंगे, और नीचे की साइड पे भी। ओके, ये हो गया। अब थोड़ा सा ग्रीस यहाँ पे लगाएंगे, क्योंकि क्या होता है ज़्यादा टाइम ना खुलने की वजह से यहाँ से जंग पकड़ लेता है, और व्हील जो है वो बाहर नहीं आता है, बहुत प्रॉब्लम करता है। ओके, तो टाइम टाइम पे आपको सर्विस करवा लेना है, नहीं तो नट वगैरह नहीं खुलेगा तो आपको काट के निकलना पड़ेगा। यहाँ पे लगा दिया। अब व्हील को लगा लेते हैं। तो व्हील को लगा लेते हैं। अंदर चला गया, इस नट को अब लगा लेते हैं यहाँ पे। ये 24 नंबर का नट है। कुछ इस तरह से रख के इस तरह से घुमाएंगे तो ये टाइट हो जाएगी। ये हो गया। ये हो गया। अब स्टैंड से उतारेंगे, उसके बाद अच्छी तरह से टाइट करेंगे। मैंने सिंगल स्टैंड पे लगा दिया। ओके, उसके बाद इसे फुल टाइट कर देते हैं।
ये फुल टाइट हो गया, ये कंप्लीट हो गया। ओके, तो ये कंप्लीट हो गया।